Non-verbal communication is the transfer of information through the use of body language, including eye contact, facial expressions, gestures, and more. Everyone uses non-verbal communication all the time, whether they realize it or not. To understand the importance of non-verbal communication, Vishwaweaver Kendra, in joint collaboration with the Department of Social Work, Aditi Mahavidyalaya, University of Delhi, organized a one-day event under Project LEAD, Leadership Through Education, Action and Determination. This is the seventh session in the LEAD training series. Let us hear further in the words of our expert, Mr. Surinder Narayan Ahuja. I welcome our participants, students and faculties from various universities, representatives from reputed organizations. I welcome you all to the seventh session of Project LEAD. So the title of the last session was Communication Concept Types and Importance, which was conducted by Mr. Surinder Narayan Ahuja, sir. And the agenda of the last session was welcome note, which was given by the Mr. Anand Kumar. And recap of the previous session was given by Dr. Manju Goyal. And Communication Concept Types and Importance, which was taken by Sir Surinder, sir. And question and answer round was taken by the Mr. Ajit Kumar Rai, sir. And vote of thanks given by Ms. Manisha Pal. So in the last session, what was the basically learning of this session? So here, sir has very beautifully explained about the concept, meaning and communication, concept and meaning of communication. Here, sir talked in detail about the knowledge and learning, that learning is a process and it is throughout in your life. And he beautifully explained with the example of many stories, like one story was of the king and cobbler. And sir also told about by one video where he shared that there are three more important points, like what did I learn today? It is very important to know that every day what we are learning. So every day we should focus on the learning, that what we have learned in our day-to-day life. So, and we should never stop learning, that because every moment we are learning something. So we should never stop learning. We should never think that now I'm done with the learning, and I'm means people have some sometimes people are like, they have ego, that they don't want to learn from others. So we should never stop learning. And learning is also adopting. Like sir had given very good example of brother and sister. Like if the brother is younger and came to you for giving some suggestion, then we are saying like, ki tum mujhe sikhaoge, matlab tum usse 6 saal chote ho. To is tarike se sir ne bahut acche example se hame bataya ki learning chahe humse chota ho ya bada ho, we should always adopt the learning method, learning from the other people. And another story which was sir told us about the Sant Ravidas, there is a one very famous quote, like man changa to katoti mein ganga. So basically the moral of that story is, opportunity approaches at your door. If you miss that opportunity, then maybe you get that opportunity in half an hour or in 20 years. So the main objective of this story is that we should never miss the opportunity. Like sir has explained that how king went to the Sant Ravidas, and जब उन्होंने जो है कि उनको पानी ऑफर किया, तो उन्होंने जो है कि उस पानी को साइड से अपने बाजू में गिराया, और किस तरीके से जो है कि उनको बाद में पता चलता है कि वो जो पानी था वो तो उनके लिए बहुत ही ज्यादा, मतलब उनको उससे उन ज्ञान प्राप्ति होती जो कि उन्होंने मिस कर दिया. और उससे जो है कि जो जो लड़की थी, जो धोबी थी, मतलब जिसके पास उनकी ड्रेस धुलने को गई, उसको वो ज्ञान प्राप्त हुआ. तो the moral of the story that we should never miss the opportunity, chahe wo choti ho chahe wo badi ho, kyunki ek bar agar hum us opportunity ko miss kar dete hain to aage jo hai ki hame nahi pata ki life mein hame kya opportunity kab mile. So we should never miss the opportunity. And also sir talked about the ego, that with the example, like never think you are a tallest,
there will be always somebody or other taller than you. So we should always think that ki hame kisi apne aap ko kisi se bada nahi samajhna hai. That is very important, kyunki chahe aap kitne hi acche place pe acche position pe aap chahe kitna bhi aapka socio economic profile aapka bade to aapke andar jo you should always be humble and polite and you should be docile. सर ने जैसे एक बहुत अच्छा कोट देके बताया हमें कि जिस पेड़ पर फल लगते हैं वो झुका होता है हमेशा, बट जिस पेड़ पर फल नहीं लगते वो हमेशा तना रहता है और लास्ट में उसे काटा ही जाता है. तो ये एक ईगो का बहुत अच्छा एग्जाम्पल था कि जितना ज्यादा आपके पास नॉलेज होगी, जितना ज्यादा आपके पास लर्निंग होगी, उतना ही आप जो है कि लोडेड रहेंगे और आपको जो है कि आपके अंदर वो ईगो वाला जो फील है वो आपको नहीं कभी भी उसको फॉलो नहीं करना है. सो लर्निंग इंक्रीजेस एंड साइड बाय साइड नॉलेज इंक्रीजेस. सो जैसा जैसा हम लर्न करते जाते हैं वैसे वैसे हमारा लर्निंग नॉलेज इंक्रीज होता है, और हमारा नॉलेज इंक्रीज होता है तो हमारा कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है. सो एवरी डे वन लर्निंग इज इम्पॉर्टेंट टू एनहांस आवर नॉलेज, जो कि सर ने हमें एक बहुत अच्छा वीडियो दिखा के हमें बताया कि जैसे जिस पर्सन का सर ने हमें वीडियो दिखाया तो उन्होंने बताया कि उनकी फैमिली में जैसे एक जब भी वो रात को डिनर टेबल पे होते थे तो उनके फादर हमेशा उनसे पूछते थे उनके सारे फैमिली मेम्बर से कि आज की क्या एक नई लर्निंग है. अगर वो अपनी एक लर्निंग नहीं बताते थे तो उनका खाना मिस होता था. तो इस तरीके से जो चीजें हैं वो मतलब कि हमें ये ध्यान रखना है कि अगर हम एक रोज अगर एक लर्निंग करते हैं तो इट इज लाइक अगर हम साल में देखें तो हमारी 365 लर्निंग होगी, और जो कि लर्निंग हमारी नॉलेज को एनहांस करता है और अल्टीमेटली नॉलेज हमारे कॉन्फिडेंस को एनहांस करता है. जैसे उस दिन काफी सारे पार्टिसिपेंट्स ने पूछा कि कॉन्फिडेंस हम अपना कैसे बिल्डअप कर सकते हैं, तो इट इज कोरिलेटेड. व्हेन यू फोकस ऑन योर लर्निंग देन देयर विल बी अ नॉलेज, एंड व्हेन यू हैव अ गुड नॉलेज डेफिनेटली यू विल हैव अ गुड कॉन्फिडेंस. Then there is a ego which is always an obstacle for learning. क्योंकि अगर आप ये सोचोगे सामने वाला जो आपको बता रहा है अगर आप उसको लेना ही नहीं चाहोगे और आप सोचोगे कि नहीं इस टॉपिक के बारे में तो मुझे बहुत ज्यादा पता है या मैं पहले से इसके बारे में बहुत सारे सेशंस अटेंड कर चुका हूँ, क्या पता आपको कौन से सेशन में क्या नई चीज मिल जाए सीखने के लिए. तो इसलिए वी शुड हैव नेवर दिस ईगो प्रैक्टिस जो हमारी होती है उसको हमारे अंदर कभी भी ईगो नहीं होना चाहिए, बिकॉज दिस इज अ वेरी बिग obstacle for a learning. Then sir also covered like one quote with us. He shared one quote with us like your future is created by what you do today, not tomorrow. जैसे सर ने बताया कि हम कल पे हर चीज छोड़ देते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कल पे ना छोड़ के, क्योंकि आज जो आप करोगे वही आपका फ्यूचर होगा. तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम आज क्या कर रहे हैं या हम आज क्या डिसीजन ले रहे हैं. सर ने जैसे बताया कि इट इज बेटर टू टेक अ रॉन्ग डिसीजन इंस्टेड ऑफ नॉट टेकिंग एनी डिसीजन, बिकॉज यू नेवर नो कि आपका कौन सा डिसीजन कहाँ के लिए आपके आगे आने वाले फ्यूचर के लिए अच्छा हो सकता है. तो इसीलिए जो है कि वी शुड ऑलवेज मेक अ डिसीजन, चाहे वो हमारा आगे जाके रॉन्ग ही है, बट देयर विल बी सम काइंड ऑफ लर्निंग एंड there should be a plan A and B. Whatever we are making a decision, we should have a plan A and B, and also we should always discuss our decisions with our elders. क्योंकि कहीं ना कहीं वो हमसे एज में ज्यादा हैं, वो एक्सपीरियंस में भी हमसे ज्यादा हैं, तो क्या पता हमें क्या ऐसा सजेशन मिल जाए जो कि हमें वो डिसीजन लेने में और हमें हेल्प करे. देन आफ्टर दैट सर डिस्कस्ड अबाउट द टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन. देर आर मेनली थ्री टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, वर्बल एंड नॉन वर्बल एंड written communication. Sir also discussed about the barriers of communication. Sir have shared some of the slides where he had shown some overview of the concept of communication, like there sir had shared the communication like 11 hours out of 16 hours jo hai ki jab hum 11 hours hum jo hai ki communicate karte hain jisme se 4 hours jo hai ki hum silent rehte hain, hum kisi se communicate nahi karte. Agar isko hum 5 usme divide kare to sir had explained very well ki kis tarike se jo hai hamara communication kaise kaise different different section mein jo hai डिवाइड होता है.
और सर ने काफी सारी हमारे साथ वैसे डेफिनेशन शेयर की, बट आई कैन नॉट शेयर एवरीथिंग हियर, सो आई जस्ट गिव वन डेफिनेशन हियर. लाइक कम्युनिकेशन इज एन आर्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग इंफॉर्मेशन, आइडियाज एंड एटीट्यूड फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. सो ब्यूटिफुली सर एक्सप्लेन दिस डेफिनेशन विद लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल कि किस तरीके से जो है कि हम कुछ भी अगर ट्रांसफॉर्म करते हैं, चाहे वो हमारा आइडिया हो, चाहे वो एनी इन्फॉर्मेशन, तो दैट इज अ पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन. एंड देन देयर इज अ कम्युनिकेशन इज बेसिकली इट इज अ इरिवर्सिबल एंड इट इज अ प्रोसेस. सर ने ये तीनों ही पॉइंट हमें बहुत सारे एग्जांपल्स के साथ बहुत अच्छे से जो है कि हमारे लास्ट सेशन में हमें समझाया. जैसे इरिवर्सिबल के लिए सर ने हमें समझाया कि जैसे एक धनुष अगर आप बाण से निकल गया है तो वो वापस नहीं आ सकता, इसी तरीके से अगर हमारे मुंह से कोई भी बात निकल जाती है या हम किसी को भी, कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ ऐसा बोलते हैं जिसकी वजह से लोग जो है हर्ट हो सकते हैं, ठीक है, तो हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हम ये जो हम कम्युनिकेट कर रहे हैं किसी भी पर्सन के, चाहे हमारे फ्रेंड्स हो, चाहे वो प्रोफेशनल जगह पे हो, वी शुड ऑलवेज केयर कि हम किस तरीके से किसको क्या कम्युनिकेट कर रहे हैं, बिकॉज इट इज नॉट रिवर्सिबल. Then there is an the objective of the communication is change the behavior of the receiver. That is also very important that sir has discussed this point also. कि communication खाली हम ये नहीं सोच रहे हैं कि हम आपस में वार्तालाप कर रहे हैं और हम एक दूसरे तक अपनी बात को पहुंचाना चाह रहे हैं, कहीं ना कहीं हम receiver के behavior को भी change करने की बात करते हैं communication के through. आज मैं आपके साथ एक मुहावरे की बातें करूंगा और क्योंकि उसके पीछे बहुत बड़ी लर्निंग है आपके लिए और मेरे लिए भी. एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिनाउंड मुहावरा है, इम्पॉसिबल सेज आई एम पॉसिबल. नाउ माय क्वेश्चन टू द पार्टिसिपेंट्स, हाउ मेनी ऑफ यू बिलीव दिस इज करेक्ट? Do you say this is a correct statement? Impossible says, I am possible. Okay, wonderful, great. Agree with all of you. Now, fortunately, today I have 15 participants in front of me. Chalo, aage chalte hain. To phir hum shuru kar rahe hain non-verbal communication. Aur jaise Dr. Manju Goyal ne foundation to bana di hai, आप ये पहली स्लाइड देखिए और आपको सुन के अचंभा होगा. ये आपकी प्रोफेशनल यात्रा है. कभी आप अपने प्रिंसिपल के सामने बैठे हो, कभी आप पास हो गए हो, एक इंटरव्यू देने जा रहे हो, और कभी आप ये किए ट्यूटोरियल अटेंड कर रहे हो या सेमिनार कर रहे हो. तो सब जगह इतना मैं बता दूं बेटा, हमारे शरीर का हर अंग बोलता है. ये नहीं कि कुछ अंग बोलते हैं, नहीं, कोई ऐसा शरीर का अंग नहीं है जो वार्तालाप ना करता हो. और अगर मैं सारे अंगों के बारे में बताना शुरू कर दूं तो हमें 2-3 दिन चाहिए, जो नहीं है. तो आज मैं आपके साथ विशेष विशेष अंगों की भाषा की बातें करूंगा. और ये एक और स्लाइड है, आपको स्टैटिस्टिकल डेटा से अचंभा होगा. Non-verbal communication comprises of 65% and verbal is 35%. और कुछ books कहती हैं non-verbal is 85% and verbal is 15%. और देखिए ये cartoon बना हुआ है, but इसकी आंखें बहुत कुछ कह रही हैं कि नहीं? So this is how and why non-verbal communication is so important. So let up non-verbal communication में बिना एक सज्जन का नाम लिए हम यात्रा शुरू नहीं कर सकते, और वो नाम है चार्ली चैपलिन. चार्ली चैपलिन ने अपने जमाने में मूक भाषा में पिक्चरें बना डाली जो सबको समझ आती थी. और मेरे पास उनकी एक पूरी फिल्म थी, वो मैंने अभी डिलीट कर दी. मैंने कहा देखूंगा तो सारा समय उसमें निकल जाएगा, पर मैं आपके साथ बहुत सारी बातें करना चाहता था, इसलिए मैंने वो स्लाइड हटा दी. बट बिना उसका नाम लिए हम ये यात्रा शुरू नहीं कर सकते. ये बेटा बड़ा क्रिटिकल है,
जो मैं स्लाइड शेयर करने जा रहा हूं, आपको सुन के अचंभा होगा। हमारी शरीर की भाषा एक्सप्रेस करती है हमारी फीलिंग्स, और जो हम हाथ पांव हिलाते हैं, एक्शन दे स्पीक। मूक भाषा आपकी फीलिंग्स एक्सप्रेस करती है। अब मैं आपको दो चित्र दिखाता हूं, देखो। अब ये तो एक फोटोग्राफ है, जब हम इस तस्वीर की तरह देखते हैं, क्या हमारे सामने मैसेज आ रहा है कि नहीं आ रहा, कि ये बच्चा बड़ा उदास है, किसी सोच में है? या ये देखिएगा, ये एक समुद्र के किनारे जू बीच पे अपने परिश्रम से अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आनंद ले रहे हैं प्रातः काल। अब इतने सारी बातें हमें मूक भाषा से पता लगती हैं। आर यू नर्वस? आर यू कॉन्फिडेंट? आर यू स्पीकिंग ऑनेस्टली और आर बीइंग डिसऑनेस्ट? क्या तुम बोर हो रहे हो, या हम मेरी बातें आनंद ले रहे हो, सुन रहे हो? आपका शरीर सब कुछ कह देता है। तो थ्रू नॉन वर्बल कम्युनिकेशन वी एक्सप्रेस सो मेनी थिंग्स, विजुअलाइज। व्हेन यू आर इंटरैक्टिंग विद समबडी, यू आर कम्युनिकेटिंग सो मेनी मैसेजेस एंड द अदर पर्सन अंडरस्टैंड। मजे की बात यह है कि ये आपको बचपन से आती है, कोई सिखाता नहीं है। और जैसे जैसे बढ़ते जा रहे, फर्क कितना है, हम इन चीजों की तरफ ध्यान नहीं देते। टुडे आई विल मेक यू कॉन्शियस एंड आई वॉन्ट यू दैट ड्यू टू एनी रीजन, इफ यू आर अनइंटेंशनली गिविंग ए रॉन्ग सिग्नल टू द लिसनर, करेक्ट योरसेल्फ। आज का पूरे टॉपिक का जो टाइटल है, वंस यू नो द राइट मूवमेंट्स, राइट एक्सप्रेशंस, इफ ड्यू टू एनी रीजन वी आर यूजिंग समथिंग डिफरेंट देन द राइट थिंग, तो आज जो आपने सीखना है, अपने अंदर करेक्शंस लानी है कि ये मेरा एक्सप्रेशन था, ये ठीक नहीं है, मुझे ऐसे करना है। तो जैसे जैसे सीखते जाना, उसको अपनाते जाना। तो शुरू करते हैं। ये देखो बेटा, ये जो पहली डेफिनेशन है बड़ी अच्छी है। जब आप नॉन वर्बली कम्युनिकेट करते हो तो दो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। अगर आपकी वर्बल भाषा और शारीरिक भाषा मैच करती है तो यू पोटेंशिएट योर कम्युनिकेशन, और अगर आपकी शारीरिक भाषा और मुंह की भाषा डिसएग्री करते हैं, सो इट रूइंस योर एक्सप्रेशन। जैसे लास्ट टाइम मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, आप सच बोल रहे हो लेकिन आपने मुंह के आगे हाथ रखा हुआ है, तो आपकी बॉडी लैंग्वेज कह रही है कि आप झूठ बोल रहे हो और आप एक्चुअली सच बोल रहे होते हो। आर यू नॉट कॉन्ट्राडिक्टिंग योर स्टेटमेंट्स? सो दिस इज व्हाट इज रिक्वायर्ड, दैट टुडे वंस वी नो द राइट बॉडी लैंग्वेज एंड राइट वर्बल लैंग्वेज एंड वी विल मेक देम पोटेंशिएट एंड मेक आवर इंप्रेशन ग्रेट, दिस इज व्हाट आई एम गोइंग टू डू टुडे। अब सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूं कि लाइफ में देर इज ए प्रॉपर डिस्टेंस बिटवीन टू एंड मोर ह्यूमन बीइंग्स, एंड देर आर फोर टाइप्स ऑफ डिस्टेंसेस, एंड ईच डिस्टेंस हैज ए सिग्निफिकेंस। एंड जब आप ये फोटोग्राफ्स देखोगे और पढ़ोगे, आपको बहुत आनंद आएगा कि ये डिस्टेंस का सिग्निफिकेंस क्या है। अब मैं आपके लिए थ्रू पिक्चर्स एंड शब्द शेयर करता हूं। सी, देर आर फोर टाइप्स ऑफ डिस्टेंसेस। वन इज इंटीमेट जोन, सेकेंड इज कॉल्ड पर्सनल जोन, थर्ड इज कॉल्ड सोशल जोन, एंड द फोर्थ इज पब्लिक जोन। We spend our entire life in these four zones.
And if we are in a specific zone, it has a different message. And I'll give you examples of these four zones. See this picture. And once you are in an intimate zone, don't you feel different? Don't you feel reassured? Don't you feel secure? Many different situational messages are conveyed to each other. जैसे मैं तुम्हें बचपन याद दिलवाता हूँ, बचपन में जब हम गली में खेलते थे और कोई लड़का बुली करता था, आपसे ज्यादा स्ट्रांग होता था, आप डर जाते थे, फिर आप भाग के आते थे और माँ की गोद में बैठ जाते थे या पिता की गोद में बैठ जाते थे, फिर उसे कहते आबा आबा कहते थे कि नहीं कहते थे, बिकॉज वी फेल्ट सिक्योर, हम सिक्योरिटी जोन में आ गए हैं, एंड दैट इज कॉल्ड इंटीमेट जोन. And this plays a very important, significant role in different situations in our life. This is another intimate zone. You're always close to your dear ones and not strangers. Next is what we call it as personal zone. Beta, hum sabki एक जोन है हमारे शरीर के चारों तरफ जहां हम पूरी फ्रीडम चाहते हैं. उस जोन में कोई अननोन पर्सन आता है तो वी आर अनकंफर्टेबल. या इसका दूसरा पर्पस है, हम किसी और की पर्सनल जोन के चले जाएं, द अदर पर्सन फील्स अनकंफर्टेबल. सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ दिस मोर सो व्हेन वी आर सोशली इंटरैक्टिंग. अब मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखाता हूं. देखो, अब ये जो डिस्टेंस है बिटवीन टू ह्यूमन बीइंग्स, दिस इज कॉल्ड एक्सेप्टेबल डिस्टेंस, बिकॉज बोथ आर रिस्पेक्टिंग ईच अदर्स पर्सनल जोन. अब ये देखो, आई एम श्योर मेनी ऑफ यू मस्ट हैव एक्सपीरियंस्ड. This is non-acceptable distance. When somebody intrudes into your personal zone, it makes you uncomfortable. So kindly make sure when you are interacting with people, take care of this, that you maintain the right distance between you and the other person. And third is what you call it as. अब बेटा मैं सारे सबको चाहता हूं इस पिक्चर को बड़ी ध्यान से स्टडी करो, फिर मैं आपसे पूछूंगा इस फोटोग्राफ में आपको क्या क्या चीजें दिखाई दे रही हैं, कौन कौन सी लैंग्वेज आप अंडरस्टैंड कर सकते हो फ्रॉम दिस पिक्चर. मैं क्लू दे देता हूं, आप उसके हाथों की तरफ देखो, उसके फेस की तरफ देखो, दोनों को एक दूसरे का एक्सप्रेशन देखो, दोनों का डिस्टेंस देखो, फिर मुझे बताओ सबने देख लिया, क्या मैं आपके पास आ सकता हूं. आई वुड लाइक टू नो योर रीडिंग थ्रू चैट बॉक्स, या कोई जो पैनल में है वो शेयर करना चाहता हूं. तो ये होता है बेटा पब्लिक जोन. ये तो आजकल इलेक्शन चल रहे हैं, आप रोज रैलियां देखते हो, बिटवीन द स्पीकर एंड द ऑडियंस कम से कम 50 से 100 फीट का डिस्टेंस होता है. सेफ्टी जोन, इसको बेटा कहते हैं पब्लिक जोन. एम आई राइट? नाउ यू नो द सिग्निफिकेंस ऑफ ईच जोन, पब्लिक जोन, सोशल जोन, इंटीमेट जोन. दीज आर द डिफरेंट जोन्स और डिस्टेंसेज वी शुड मेंटेन while we are interacting with others, right? Yes. ये था बेटा significance इसका. अब देखो, अब मैं आपके पास आ रहा हूं, ये मैं बातें बाद में बताऊंगा. चल, आप बिटिया सामने हो, आपसे पूछ लेता हूं. ये यूरोपियन का सबसे पुराना कल्चर है ग्रीटिंग का, शेकिंग हैंड्स.
कोविड 19 ने पूरे विश्व को परिवर्तित कर दिया है शेक हैंड से नमस्ते में, बट फिर भी हम लोग अभी भी यूरोपियंस को फॉलो करते हैं, राइट? अब मेरा पहले आपसे प्रश्न है, पूरी ऑडियंस से प्रश्न है, और पूरी ऑडियंस चैट बॉक्स में लिख सकती है. कैन एनी वन ऑफ यू टेल मी व्हाट इज द प्रोटोकॉल ऑफ शेकिंग हैंड्स? शेक हैंड करने का नियम क्या है? शेक हैंड का प्रिंसिपल है, लिखना चाहो तो सारे एक सेंटेंस लिखो, इट इज ऑलवेज द सीनियर हु शेक्स हैंड विद द जूनियर never shakes hand with senior. ये याद रख लेना बेटा. ये मैंने क्यों लिखवाया? कल को बेटा आप सारे पढ़ लिख गए हो, आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, आप एक इंटरव्यू के लिए जाते हो, और वहां इंटरव्यूअर का पैनल बैठा हुआ है, पूरा 5 लोग बैठे हैं. यू गो एंड एक्सटेंड योर हैंड. Then there is a possibility the panel may not shake hand with you at all. They may not extend their hand. You will have to feel embarrassment and withdraw your hand. Why? You are junior. जब आप, मैं example interview देने गया, गरिमा है, बीकम है, I say good morning Gitanjali, good morning बीकम. मैं interview देने आया हूँ या मैं इनकी interview लेने आया हूँ? I give a message, I am senior to you. ये गलत होता है. तो बेटा आज के बाद कभी भी किसी सीनियर के सामने जाना, जब तक सीनियर हाथ एक्सटेंड ना करे, आप अपना हाथ एक्सटेंड नहीं करोगे. ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको कभी मत भूलना. इनफॉर्मली भी बेटा, अगर आपके सामने आपसे बड़े हैं उम्र में, तो उनके सामने भी जाके अपना हाथ एक्सटेंड मत करना, क्योंकि वो आपसे उम्र में बड़े हैं. अगर वो हाथ एक्सटेंड करते हैं, फिर अपना हाथ अवश्य मिलाना. अब सवाल ये उठता है, हाथ कैसे मिलाया जाए? पहले मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूं थ्रू पिक्चर्स कि 6 प्रकार के हैंडशेक होते हैं, और हर हैंडशेक हमें अलग मैसेज देता है. जब आप हैंडशेक करते हो और आप किस प्रकार हैंडशेक कर रहे हो, जो लोग सीनियर आपके साथ हैंडशेक करते हैं, दे कम टू नो योर पर्सनालिटी कि आपका सोच क्या है. अब इस सोच को, क्योंकि हम वर्चुअल कर रहे हैं, मैं थ्रू पिक्चर्स आपको दिखाता हूं, शेयर करता हूं. देखो सबसे पहले बेटा ये देखो, जब आप बिल्कुल स्ट्रेट अपना हाथ रखते हो, आगे पिक्चर्स दिखाऊंगा, आपका हाथ भी सीधा, उसका हाथ भी सीधा, यू ग्रिप नॉच मिलती है, और ऐसा ग्रिप देते हो, तो इसको कहते हैं यू आर ए कॉन्फिडेंट पर्सन. हाँ बेटा, पर एक दिन का ख्याल रखना, मान लो भीखम इज शेकिंग हैंड विद द लेडी, इज पावरफुल, एस इतनी स्ट्रॉन्ग ग्रिप मत बताना, डोंट क्रश हर बोन्स दैट शी गेट्स पेन. नो, फर्म मींस हम्बल येट फर्म, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. दूसरा हैंडशेक, मान लो मैं आपके, आपने हाथ एक्सटेंड किया और मैंने सिर्फ अपनी 4 उंगलियां आपके पाम को छू दी, पाम को ऐसे टच कर दी, दिस शोज आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन शेकिंग हैंड्स विद यू. यू फील एज इफ ए डेड फिश हैज कम इनटू योर हैंड. तीसरा हाथ, डोमिनेंट. डोमिनेंट किसे कहते हैं बेटा? अगर आप मेरा हाथ देख रहे हो, माय पाम इज फेसिंग डाउनवर्ड, और मैं इस तरह अपना हाथ एक्सटेंड कर रहा हूं और आपके साथ हाथ मिला रहा हूं, ये याद रख लेना, दिस मैन बिलीव्स इन डोमिनेटिंग.
आपके पास दो चॉइसेस हैं, हाथ मिलाने से मना कर दो या अपना हाथ ऐसे सीधे रखोगे, सरेंडर, इसको सरेंडर कहते हैं बेटा। ये डोमिनेंट हो गया, ये सरेंडर हो गया, और जब तक आप सरेंडर नहीं करोगे वो आपका सीनियर है, कैन यू सर्वाइव? नो, बट यू कम टू नो व्हाट काइंड ऑफ ए पर्सन दिस इज, ही बिलीव्स इन डोमिनेटिंग अस, सो दैट इज कॉल्ड डोमिनेटिंग, पाम फेसिंग डाउनवर्ड and the other person shows palm facing upward. एक इसको बेटा एक और चौथा हैंडशेक होता है, इसको कहते हैं पॉलिटिकल हैंडशेक। आप सब लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, इलेक्शन के दिनों में बहुत सारे नेता अपनी पार्टी मेंबर्स के साथ आपके घर आते हैं, आपसे हाथ मिलाते हैं, उनका एक हाथ तो उन्होंने पकड़ा होता है, दूसरा हाथ आपकी एल्बो पे होता है, और ऐसे लगता है जैसे सदियों से तुम्हें जानते हो, कई जन्मों से तुम्हें जानते हो, इतना अपनापन शो करते हैं, और जैसे घर के बाहर निकलते हैं तुम दोबारा सामने आ जाओगे तो पहचानेंगे भी नहीं, इसलिए इसको डिप्लोमेटिक हैंडशेक है। सो यहां मैंने ये सारी बातें क्यों की, जब आप किसी से हाथ मिलाते हो और अगर आपको इन सारी बातों का ज्ञान है तो यू कैन कम टू नो व्हाट काइंड ऑफ ए पर्सन दिस जेंटलमैन और लेडी इज एंड व्हाट काइंड ऑफ ए पर्सन यू आर, दे आल्सो असेस यू, सो वी असेस ईच अदर थ्रू हैंडशेक। अब मैं आपको इस चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए कुछ डायग्रामेटिक पिक्चर्स दिखाता हूं। देखो अब अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार के हैंडशेक होते हैं। मेट्रो टाउन में क्योंकि डिस्टेंस कम होता है, दे आर कंपैरेटिवली इन ए सेफ जोन, व्हाट दे कॉल इट, सोशल जोन। फिर ये देखो छोटे शहरों में क्योंकि बहुत जगह होती है तो दूर दूर से हाथ मिलाते हैं, और गांव में जहां पता लगे गांव में सिर्फ 100 फैमिलीज बैली हैं तो वो दूर से ही हाथ हिला देते हैं, इसको भी हैंडशेक है। It is a thinly populated town. It's a small town. This is a metro town. तो हर शहर का अपना एक कल्चर होता है। आगे देखिए, अब ये देखो एक पाम अप है एक पाम डाउन है, ये क्या कर रहा है? He is taking your control. He is dominating. और आप सरेंडर कर रहे हो, you are giving your control. और ये सबसे बेस्ट हैंडशेक कहलाता है। पैरेलल ये अंगूठे और बीच के इन नॉचेस का मिलना, यू सीधे हाथ ग्रिप, तो ये होता है बेस्ट शेक हैंड। पर यहां एक चीज का फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूं, आपने ध्यान रखना है ग्रिप इतनी स्ट्रांग ना हो कि दूसरे की हड्डियां चरमरा जाए। They should feel firm yet comfortable. अब मैं आपको एक चित्र फिर से दिखा रहा हूं। मैं चाहता हूं इस चित्र को बड़ा डिटेल में स्टडी करो और फिर मुझे दो तीन शब्दों में बताओ इस चित्र से आपने क्या मैसेज पढ़ा। इस चित्र में बेटा अगर आप ध्यान से देखोगे तीन चीजें हैं। Both are putting their hand, one hand in their trouser. Both are standing angular. Both are maintaining eye contact. And if you see their facial expression, both are confident. But agar main inko teen shabdon mein likhu, do you agree with me? Both are equal in status. Both are confident. And both are not open. They are diplomats. मन की बात चेहरे पे नहीं आने दे रहे। तो ये चीजें हम ऑब्जर्व करते हैं। इसके पीछे देखो इस बुजुर्ग ने अपनी एक उंगली चिन पे रखी हुई है, जैसे किसी सोच में हो कि इन दोनों की बातों से क्या फैसला होगा। So these are the observations we get out of handshake. अब मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग पिक्चर दिखाता हूं।
अब ये देखो, मैंने आप सब लोगों को बताया पॉलिटिकल हैंडशेक। अब देखो, एक हाथ यहाँ है और एक हाथ उसकी एल्बो में है कि नहीं? दे आर टू डिफरेंट पॉलिटिशियंस, यू नो देम। अगेन नाउ ही इज विद वाजपेयी, अगेन द सेम हैबिट, वन हैंड हियर, वन हैंड हियर। एक और पिक्चर देखो, दे आर पॉलिटिकल हैंडशेक्स। अब ये डिफरेंट पॉलिटिशियन है, सेम पॉलिटिशियन, अब वही आदत। See here, different politician, but principle वही है, एक हाथ elbow पे। और ये एक और मजेदार picture दिखाता हूं आपको मैं। अब भाई यहां पे मैं audience की participation चाहूंगा। जो participants panel पे आए हुए, उनमें से कोई मुझे बताएगा इस picture में आपको क्या नजर आता है? देखो, एक army का chief और दूसरा कवि, पॉइंट। वाजपेयी जी एक बड़े माने हुए कवि थे, हार्ड पर्सनालिटी, सॉफ्ट पर्सनालिटी, एक यंग एक ओल्ड, लेकिन बोथ आर कॉन्फिडेंट। दोनों का हैंडशेक हो कितना तगड़ा है, दोनों की आंखें बराबर की टक्कर मार रही हैं। तो क्या ये हम कह सकते हैं बोथ आर कॉन्फिडेंट? ये नहीं कि वो एक आर्मी का चीफ है वो ज्यादा कॉन्फिडेंट है और हमारे कवि जी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर वो कमजोर है ना। यहां देखो कितनी चीजों का कंट्रास्ट है, फिर भी अगर आप ये फेशियल एक्सप्रेशन सारे सिम्टम्स को स्टडी करेंगे, बोथ आर कॉन्फिडेंट। दीज आर द ऑब्जर्वेशंस ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। बिना बोले एक दूसरे को मैसेज दे रहे हैं कि हम बराबर की टक्कर के हैं, हमें कभी कमजोर मत समझना। अब मैं आपको एक और मजेदार चीज, यहां देखो, मेल फीमेल बोथ आर हेडिंग द कंट्रीज। यहां ग्रिप देखा कितनी स्ट्रांग है, ये इसकी बाजू पे हाथ नहीं रख पाए क्योंकि कार का दरवाजा रास्ते में आ गया। फर्मनेस, दे आर वेरी स्ट्रांग एंड फर्म। अब यहां पे देखो, ये एक और चीज जो मैं हैंडशेक तुम्हें बताने भूल गया था बेटा, एक हैंडशेक होती है जिसमें हम एक हाथ तो सामने मिलाते हैं और दूसरा हाथ इसके ऊपर रखते हैं पीछे की तरफ। अब यहां पे देखो, इस पिक्चर में जो मैंने अभी आपको दिखाता हूं, फिर से दिखा रहा हूं, स्टेटस वाइज ये बुश है, एक बहुत बड़ी वर्ल्ड की बिगेस्ट कंट्री के प्रेसिडेंट हैं, और ये एक साइंटिस्ट हैं, इनको वो मेडल देने आए हैं। बट झुक कर दोनों तरफ हाथ रखकर, व्हाट दे आर ट्राइंग टू शो, बुश इज ट्राइंग टू शो पोलाइटनेस, हम्बलनेस। ये नहीं कि इसके अंदर अकड़ है कि मैं एक अमेरिका की कंट्री का प्रेसिडेंट हूं, वर्ल्ड की इतनी बड़ी हस्ती हूं। जब आप दोनों हाथ रखते हैं, एक आगे और एक पीछे, और आप शो करते हैं विनम्रता। नाउ यू ऑल आर क्लियर व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ हैंडशेक। अब ये देखो हाथ का एक और कमाल, ये सब आपने देखा हुआ है, ये दोनों सिग्नल से आप परिचित हो तो इसमें ज्यादा समय व्यतीत नहीं करें। अब ये देखो, दिस इज सबमिसिव हैंड, दिस इज अग्रेसिव हैंड। जब आप एक उंगली दूसरे की तरफ रख के बातें करते हो तो यू आर बीइंग अग्रेसिव, और इसको डोमिनेंट हैंड कहते हैं। जब हम किसी के सामने इस प्रकार बैठे, नौकरी की इंटरव्यू दे रहे हैं, आर वी नॉट प्लीडिंग? ये है, यू आर कंसेंट्रेटिंग, दोनों उंगलियां मिली हुई, सॉरी प्लीडिंग वाला आगे है। जो थोड़ी देर पहले डॉक्टर मंजू ने कहा था, दिस इज कॉल्ड टेंडरली, आप अपनी फीलिंग्स थ्रू टच एक्सप्लेन करते हैं, कन्वे करते हैं। ये प्रेयर है, अगर आप इस पोस्चर में
इंटरव्यू के समय बैठोगे तो आप कह रहे हो भगवान के नाम पे नौकरी दे दे नहीं तो पिता मारेगा. नेवर सिट लाइक दिस ड्यूरिंग एनी प्रोफेशनल डिस्कशन. हाँ, भगवान के सामने ऐसे बैठिए ना, अवश्य बैठिए, क्योंकि ये जो मुद्रा है इस मुद्रा के द्वारा आप प्रार्थना कर रहे हैं. ये एक और है जो मैं स्पेशली डिस्कस करना चाहता हूं. बेटा, लाइफ में जब कभी आप किसी के साथ बातें करें, अगर आपके हाथ मुट्ठी की तरह बंद है तो आप एग्रेशन शो कर रहे हो, गुस्सा शो कर रहे हो, और अगर आपके हाथ आपकी जेब में है तो आप कुछ सच नहीं बोल रहे. अगर आपकी बात करते समय हाथ खुले हैं आपके तो यू आर ए वेरी कॉन्फिडेंट पर्सन और आप तैयार हो वार्तालाप के लिए. आप मेरी बात सुनिए, मैं आपकी बात सुनूंगा. तो हमेशा जब आप कॉन्फिडेंट होते हो, आप सच बोल रहे होते हो, बोलते समय आपके हाथ हमेशा अवश्य खुले रहते हैं. सो दिस इज द इंपॉर्टेंस. क्लियर? आगे चलते हैं. ऑलवेज वाइल टॉकिंग कीप योर हैंड्स ओपन. ओपननेस, प्लीडिंग. अब ये देखो बेटा, ये एक बड़ा अच्छा एक्सप्रेशन है. जब आप किसी अपनों से बात करते हो, उनका हाथ अपने हाथ में ले लेते हो, तो आप शब्दों द्वारा प्लस टच द्वारा यू आर शेयरिंग योर लव एंड अफेक्शन. वर्बल एक्सप्रेशन पोटेंशिएटेड विद अफेक्शन. तो आप जो शब्दों से कह रहे हो और जो बॉडी लैंग्वेज से कह रहे हो, यू आर पोटेंशिएटिंग इट and you are making your verbal communication very strong. आपकी feelings आपके उंगलियों द्वारा उनके शरीर में पहुंचती हैं and they get positive vibes. Focusing. ये तो आप समझ ही गए होंगे, ये sign है nervousness का. जब हम अपनी उंगलियां चटकाते हैं या तोड़ते हैं या मोड़ते हैं या अपने नाखूनों को काटते हैं, दीज आर ऑल साइंस ऑफ नर्वसनेस. नर्वसनेस का कारण ये होता है जब आपके पास पूरा ज्ञान नहीं होता एंड यू आर नॉट श्योर कि जो इनको कहना है मुझे तो आता नहीं. ये नहीं कि ये कोई शारीरिक रोग है, नो. It is lack of confidence. Lack of confidence means lack of knowledge. That is why we are nervous. एक और चीज आपको बता दूं मैं. अब ये देखिए, इस तरह कोई आपसे बात करे आपको अच्छा लगता है, तभी एक मुहावरा बना हुआ है, if you point one finger towards the other side, four fingers are pointing towards you. चार उंगलियां आपकी तरफ पॉइंट कर रही हैं, दूसरे को आप एक दिखा रहे हो. बट ये गलत तरीका है बात करने का. अग्रेसिव, रूड, डोमिनेटिंग. अब मैं आप लोगों के साथ बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें करने जा रहा हूं. मैं बेटा आप लोगों को स्लाइड बताऊंगा. जब आप झूठ बोल रहे होते हैं तो आपका शरीर क्या कहता है, जब आप नेगेटिव भाषा बोल रहे होते हैं तो आपका शरीर क्या कहता है, जब आप पॉजिटिव बातें करते हैं तो आपका शरीर क्या कहता है. ये इंटरेस्टिंग दो स्लाइड्स हैं, इनको धीरे धीरे पढ़ना, और किसी एक चीज का एक्सप्लेनेशन चाहिए तो मेरे से अवश्य पूछना. जब आप किसी की बात बड़े ध्यान से सुन रहे होते हो, अनजाने में आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है. यू डू नॉट रियलाइज इट. ये पहला सिग्नल है कि आपको सुनने में आनंद आ रहा है और आप बड़े ध्यान से सुन रहे हैं. जब आप
ध्यान से सुनते हो और पार्टिसिपेट करना चाहते हो, फिर आपके पास ये तीन गुण आते हैं. You lean forward, reduce the distance between you and the speaker. Your arms are open, और आपकी गर्दन चलने लग जाती है. That is called nodding. और ये expression होता है. और जब आप ध्यान से सुन रहे होते हैं, listening, तो ये चार symptoms होते हैं. आपको पूरी जिंदगी में तीन प्रकार के हाथ मिलेंगे. जब आप किसी के साथ हैंडशेक करते हो सकता है जिसके साथ आपने हैंडशेक किया, हिज हैंड इज कोल्ड टू टच. गर्मियों का मौसम है, 40 टेम्परेचर है, फिर भी उसका हाथ बिल्कुल ठंडा है. इसका अर्थ क्या है? एनीबडी हु हैज ए कोल्ड हैंड is a very, very practical person. He does not believe in emotions. मान लो आपका बॉस है, उसने आपको असाइनमेंट दी, आप घर ले गए, माँ की तबीयत खराब हो गई, सारी रात माँ के साथ लगे रहे, सुबह ऑफिस आए, आपने वो असाइनमेंट नहीं की, वो बॉस से हाथ मिलाते हो, उसका हाथ ठंडा है, पता वो क्या कहेगा? That's bloody your personal problem. But why did you not finish this assignment? If you have not finished, you have to face the consequences. तो आप इस तरह assess कर सकते हो जिस इंसान के साथ deal कर रहे हो, what kind of a person he is. अब आ जाएगा दूसरा हाथ. कुछ लोग आपको जब हाथ मिलाओगे, you find their hand warm. ये जो गर्म हाथ होता है, इसको कहते हैं, ये वो लोग होते हैं, आप सब लोगों ने एक शब्द सुना होगा, empathy. इनके मन में दूसरों के फीलिंग्स की इज्जत होती है. और अगर आप आके कहोगे, सर कल मेरी माँ की तबीयत खराब हो गई, सारी रात मैं अस्पताल था, इसलिए मैं ये असाइनमेंट नहीं कर पाएगा, कहता कोई बात नहीं बेटा, डू यू रिक्वायर एनी हेल्प, कैन आई हेल्प यू एनीथिंग रिलेटेड टू योर मदर, या तुम आज छुट्टी लेना चाहते हो. ये वो लोग होते हैं हु हैव एम्पैथी. और तीसरा हाथ मैं बताता हूं, कभी कभी आपको हाथ मिलाओगे तो उसका हाथ में तुम्हें पसीना मिलेगा, स्वेटिंग. अब जिस हाथ में स्वेटिंग मिले, अपना रुमाल निकाल के हाथ पोंछना मत शुरू कर देना, इट्स वेरी एम्बैरसिंग. बट दैट पर्सन हु इज हैंड इज स्वेटिंग इज अ मैन ऑफ नर्वस टेम्परामेंट, इज अ नॉन कॉन्फिडेंट पर्सन. व्हाई आई हैव शेयर्ड दीज थ्री थिंग्स विद यू. Tomorrow in your professional life or day-to-day life, when you shake hand with others, आप दूसरे के विषय में बहुत सारा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं. What kind of individual this person is? What is his philosophy of life? How does he think? Does he believe in dominating? Is he submissive? Is he firm? Is he nervous? सब कुछ पता लगता है. इसलिए कहते हैं कि non-verbal communication, you convey 65% messages. Verbal is only 35%. अब ये negative body postures हैं. बेटा इनको बड़े ध्यान से सुनना. अगर आप में से किसी के पास ये आदत है, तो correction अवश्य करना. Aggression. इस चित्र को ही देख लो, कुछ बताने की जरूरत है? जब आप झूठ बोल रहे हो तो ये जरूर देखना, पढ़ना, आराम से पढ़ना. इसका ये बड़ा इंटरेस्टिंग चित्र है जो मैंने उस दिन भी सुनाया था, जब माँ बच्चे से पूछती है होमवर्क कर लिया, कहता होमवर्क मिला ही नहीं था. माँ कहती है बस्ता लिया, कहता वो तो मैं स्कूल छोड़ आया हूं. एंड शी इज पुटिंग हर हेड डाउन, शी इज नॉट मेंटेनिंग आई कॉन्टेक्ट, शी इज टेलिंग अ लाई. ये सब झूठ बोलने के सिम्टम्स हैं. तो कभी भी झूठ कन्विंसिंगली मत बोलना, तुम नहीं बोल पाओगे, तुम्हारा शरीर बता देगा कि तुम झूठ बोल रहे हो. और ये है बोर्ड. हमें पता लग जाता है कि नहीं, आप सब जानते हैं, तो बोर हो रहा है, सो रहा है. रिजेक्शन.
अब एक दफा बड़े आराम से इसको पढ़ लो बस, और आपके मन में कोई क्वेश्चन है मैं चैट बॉक्स खोलूंगा, मेरे से करना, फिर जो उत्तर होगा मैं आपको दूंगा। ये एक हिस्टोरिकल पिक्चर है। इस पिक्चर को बेस्ट फोटोग्राफ ऑफ द ईयर अवार्ड मिला था इन 1984, और फोटोग्राफर थे मिस्टर स्टीव मैककरी, ये फोटोग्राफर का नाम है, और इस लेडी का नाम है शरबत गुला। ये नसीराबाग रिफ्यूजी कैंप नियर पिशावर पाकिस्तान में फोटोग्राफ खींची गई थी। अब यहां पे देखो, इसकी सिर्फ आंखों पे कंसंट्रेट करो, मैं अब आंखों की बातें कर रहा हूं। डू यू ऑल एग्री विद मी के आंखें जबान से भी ज्यादा भाषाएं बोल सकती हैं? जबान भी इतनी भाषाएं नहीं बोल सकती। हाउ टू लर्न इंग्लिश इज वेरी डिफिकल्ट, मैं बता दूंगा रास्ता बेटा, बड़ा आसान है। आंखें इतनी भाषाएं बोलती हैं, इतनी भाषाएं बोलती हैं, आप सोच नहीं सकते। और आप सबको मालूम है कि आंखें बोल सकती हैं। अब मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग किस्से सुनाता हूं। देखो, आंखों द्वारा जब आप कर रहे होते हो, यू कैन एक्सप्रेस कॉन्फिडेंस एंड ऑनेस्टी। यू कैन एक्सप्रेस शेम। यू कैन बी लेस देन ऑनेस्ट, या जिसको हम कहते हैं ना, ही इज लाइंग। चलिए, मैं अब आप सबके पास, अब पार्टिसिपेंट्स की बारी है मेरे से बातें करने की। मैं आप सब से, पार्टिसिपेंट से पर्टिकुलरली एक प्रश्न पूछ रहा हूं कि कैन एनी वन ऑफ यू टेल मी व्हाट इज स्टेयरिंग एंड व्हाट इज आई कॉन्टेक्ट। मेरे ख्याल लड़कियां सबसे अच्छा उत्तर इसका दे सकती हैं, दे फेस दिस प्रॉब्लम द मैक्सिमम। अब मैं आप सबके उत्तर को समेट के तुम्हें सिंगल उत्तर बता देता हूं। When we are looking at somebody and through our eyes we are conveying an unsocial message which the receiver receives and understands, उसको staring कहते हैं बेटा। जैसे मैंने अभी आपको एक picture दिखाई थी, male and female, she said he is the boss talking to a junior, are they not maintaining eye contact? They are maintaining eye contact. Listening के लिए eye contact अति अनिवार्य होता है। But जब हम eye contact बनाते हैं और we are not conveying any unsocial message, the listener is comfortable. But when we are conveying, जैसे ललित ने कहने की कोशिश की कि through our eyes हम eye contact तरफ देख रहे हैं, but we are conveying unsocial message. अब मैं आपके साथ, ये तो हो गया बेटा एक जनरल उत्तर, स्टेयरिंग इज कन्वेइंग अनसोशल मैसेजेस टू द अदर पर्सन, बट अगर हम साइंस की तरफ चलें, अब मैं आपको कुछ दिखाता हूं, देखो ध्यान से। इसको तो एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, जब आप आई कांटेक्ट करते हो, दृढ़ निश्चय के साथ बोलते हो, आंख से आंख मिला के बोलते हो, कब बोलते हो, जब तुम सच बोल रहे होते हो, आपकी आवाज में शक्ति होती है, आपकी आंखों में शक्ति होती है, देन यू आर नॉट कन्वेइंग रॉन्ग मैसेज। जब आप कोई गलती करते हो तो आंख मिलाते ही नहीं हो, इसको हम लोग कहते हैं आंख चुराना, दैट इज शेम। और जब आप झूठ बोल रहे होते हो तो इधर उधर देखते हो, जिसको आपने इडियम सुना हुआ है बगले झांकना, आंख मत मिलाना। तो ये आंखों द्वारा बहुत सारे हम मैसेजेस देते हैं। अब मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग ये दिखाता हूं, ये एक चित्र है। कहते हैं कि चेहरे का 50% श्रेय आंखों को जाता है,
बाकी सारे चेहरे के जितने अंग हैं उनको बाकी 50% श्रेय जाता है, आंखों को अकेले श्रेय मिलता है 50%। बड़ा इंटरेस्टिंग है, जब आप किसी की बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं होते तो अपना आई कांटेक्ट बार बार तोड़ देते हो, इधर उधर देखने लग जाते। जब आप नर्वस होते हो, मान लो पिताजी डांट रहे हैं और डांट पड़ रही है बड़ी दबा के, तो यू ब्लिंक योर आईज वेरी ऑफन। और जब आप झूठ बोल रहे होते हो, यू हैव ए शॉर्ट आई कॉन्टैक्ट, यू ब्रेक आई कॉन्टैक्ट वेरी ऑफन वाइल टॉकिंग। लुकिंग फॉर कंपेनियन, मान लो मैं और सूरज बातें कर रहे हैं और मुझे किसी का इंतजार है, मैं बार बार मुड़ के दरवाजे की तरफ देखता हूं कि नहीं देखता, क्योंकि मैं किसी का इंतजार कर रहा हूं। आप कहते क्यों किसी का वेट कर रहे हो, देखने वाला कहता कि नहीं कहता। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड लुकिंग फॉर कंपेनियन, यू सी अगेन एंड अगेन टू ए वन पर्टिकुलर डायरेक्शन। तो आंखों ने कह दिया ना कि तुम्हें किसी का इंतजार है, सो दिस इज व्हाट eye contact tells us. Eyes reveal love, anger, hatred, agony, happiness, desire. पता नहीं कितनी भाषाएं आंखें बोल देती हैं। अब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा साइंस। चलो एक स्लाइड और है, वो भी बता देता हूं। हाँ, ये साइंस वाली आ गई। अब बेटा यहां ये मेरी बातें बड़े ध्यान से सुनना, अब मैं साइंस की बातें कर रहा हूं। अगर हम चेहरे को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दें, पहला हिस्सा माथा, इसको जोन बी कहते हैं। इफ आई एम टॉकिंग टू समबडी, आई एम लुकिंग एट द फोरहेड ऑफ ए पर्सन, मैं उसके माथे की तरफ नजर डाल के देख रहा हूं। इसका अर्थ होता है I am trying to dominate this person. और अगर मैं इस ट्राइंगल के अंदर देखता हूं, आईब्रोज से लेकर नॉस्ट्रल तक, ये इसको कहते हैं सेफ जोन। जिंदगी में कभी किसी से बात करना, अगर आप अपनी नजर यहां पे टिकाओगे तो दूसरा इंसान कभी अनकंफर्टेबल नहीं होगा, जब तक आपकी आंखों की भाषा कोई फर्क ना, आंखों की भाषा फर्क नहीं होनी चाहिए। पर जब मैं नॉस्ट्रिल्स के नीचे देखता हूं, नॉस्ट्रिल के नीचे ये सारा जगह, इसको कहते हैं पर्सनल जोन। इफ आई एम ट्राइंग टू लुक एट द लिप्स ऑफ ए पर्सन व्हाइल टॉकिंग, आई एम स्टेयरिंग। ये बेटा पर्सनल जोन, ये सेफ जोन, ये डोमिनेटिंग जोन। इस तरह चेहरे को तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। तो आज के बाद किसी से भी बातें करनी हो, जब आप फॉर्मल बातें कर रहे हो, दिस इज द राइट प्लेस टू सी एंड बी नेचुरल। कैसे बैठा जाए, विजुअलाइज करते जाना, मैं शब्दों द्वारा बैठने का तरीका बताऊंगा। रूल नंबर वन, कल को आप मान लो आपको प्रिंसिपल या अपनी सीनियर टीचर ने बुलाया कि प्लीज कम एंड मीट मी, जब आप उनके कमरे में जाना, रूल नंबर वन, खड़े रहना जब तक आपको बैठने के लिए ना कहा जाए। कारण, यू आर ए गेस्ट, दे आर द होस्ट। मान लो मैं आपके घर आया हूं, आप मेरे से परिचित नहीं है, आपने दरवाजा खोला। आजकल हमारा मेन डोर ड्राइंग रूम में खुलता है, मैं अंदर घुसा और धड़म से आपके सोफे पे बैठ गया, विल यू लाइक इट? No. So, rule number one, till you are asked formally to sit down, don't sit. Rule number two, जब बैठना तो alert posture में बैठना, slump होके मत बैठना। जैसे हम सबको आदत है, हम अपनी कुर्सी आगे खींचते हैं और टेबल के नीचे अपना पूरा शरीर ले जाते हैं और हमारा पेट टेबल को टच करता है, ऐसे भी कभी मत बैठ, ना ही अपने हाथ उनकी टेबल पे रखना। वजह, टेबल जो होता है, जो
स्पीक वहां पे सीनियर है उसकी पर्सनल जोन है, तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई. एंड व्हेन यू इंट्रूड इनटू दैट पर्सनल जोन विल द अदर पर्सन विल बी कंफर्टेबल? नो. लेकिन इतनी दूर भी मत बैठना कि जैसे छुआछात वाला हो, मेंटेन 4 feet डिस्टेंस, कोविड हो जाएगा ना, वो भी मत करना. बट मेंटेन है, जैसे मैं अभी बैठा हूं, मेरे और टेबल के बीच में 6 से 12 inch का डिस्टेंस है, बट स्टिल यू आर इन ए सेफ जोन. दूसरा बेटा, एक और चीज है मैं बताने की कोशिश करूंगा. हम में से कुछ लोग, ये मैं अपनी बाजू दिखा रहा हूं, एक टांग ऐसे रखते हैं ऊपर, एक टांग जमीन पे, दूसरी टांग के ऊपर ऐसे. इस पोस्चर का अर्थ होता है एरोगेंस. आप सामने वाले को पता है क्या कहते हो? बता क्या कहना है, तुझे कुछ आता है? आई नो मोर देन यू. तो बेटा इस पोस्चर में, दिस इज ए साइन ऑफ एरोगेंस. अपने से बड़ों के आगे कभी मत बैठना, इवन पिता के आगे भी कभी ऐसे मत बैठना, किसी सीनियर के आगे कभी मत बैठना. दिस इज ए रॉन्ग पोस्चर. ठीक, ये बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है. और सबसे अंत में, आप जब बैठते हो आपकी जो पीठ है बिल्कुल स्ट्रेट हो, आपके दोनों हाथ खुले हो, आप अपनी दोनों बाजुएं जो चेयर की आर्म है इसके ऊपर रख सकते हो. और जब आप इस अलर्ट पोस्चर में बैठोगे तो यू आर कन्वेइंग ए मैसेज, यू आर कॉन्फिडेंट, यू आर रेडी टू डिस्कस, यू आर रेडी टू लिसन. और अंत में एक और बात बताऊंगा, जैसे मैं अब बैठा हूं, अगर आप मेरा पोस्चर देख सकते हो, मैंने दोनों बाजुएं बंद की और अपने आगे रख ली. इसका अर्थ पता क्या होता है? जो मर्जी कह लो मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगा. And once again, I will request anything new which you have learned, which can further enhance your personality, please do implement them. Non-verbal communication का भी सर कुछ इसी तरह का कोई कोर्स होता है क्या जो और दूसरे लोग भी इसका फायदा उठा सकें? देखो, non-verbal का कोर्स ये होता है, अगर आपको बुक्स पढ़ने का शौक है तो गूगल बाबा के यहाँ जाके हम नॉन वर्बल ई बुक्स कह सकते हैं. और बहुत सारी किताबें हैं विद फोटोग्राफ्स, बकायदा चित्र बने हुए हैं, जो आप बड़ी सरलता से समझ सकते हो कि अगर इस चित्र की ये हमारी पोजीशन है, इसका अर्थ क्या है, इस चित्र का अर्थ क्या है. पर सबसे पहले जो चाहिए, हमारे अंदर इच्छा होनी चाहिए, डू आई वॉन्ट टू इम्प्रूव, डू आई वॉन्ट टू हैव बेटर कम्युनिकेशन स्किल. और अगर आपके मन में इच्छा है कि आई वॉन्ट टू इम्प्रूव, रास्ते बहुत हैं. और आजकल तो एक और सुख है जो हमारे जमाने में नहीं था, यूट्यूब पे वीडियोस भरे पड़े हैं, आपकी हथेली में पूरा ज्ञान है. आपके मोबाइल में यूट्यूब है, आप मेट्रो में ट्रेवल कर रहे हो, व्हाट्सएप की बजाय यूट्यूब खोल लो और नॉन वर्बल का वीडियो देख लो, बहुत सारी चीजें सीख जाओगे. अगर आप दिन में 2 बातें भी सीख गए तो एक महीने में कितनी सीखोगे? 60 नई चीजें सीख लोगे. जैसे चैट चल रही थी हमारी, तो उसके अंदर किसी ने पूछा कि सर आपने तरह तरह के हाथ मिलाने के जो प्रकार हैं, लोगों से किस तरह से मिलाते हैं, लोग किस तरह से मिलाते हैं, तो उसी में एक प्रश्न पूछा था किसी ने कि क्या दोस्तों में भी हैंडशेक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर करना चाहिए तो किस तरह से करना चाहिए? देखो बेटा, हम लोगों का दोस्तों में फॉर्मेलिटी नहीं है. मैं अपने दोनों हाथ दिखा रहा हूँ, ये दोनों हाथ जो हैं ये पैरेलल लो, ये अंगूठे की नॉच जो होती है ना, यूं आपस में मिलने दो और फर्म ग्रिप. जब आप किसी के साथ बहुत अच्छा जब आपको लगता है तो आप उसको गले लगाते हो कि नहीं लगाते? ये हाथ भी गले लगते हैं, एक किस्म का हमने दोनों हाथों को गले लगा दिया. हाथ दोनों के सीधे हैं, किसी का नीचे किसी का ऊपर नहीं है, छोटा बड़ा कोई नहीं, हम बराबर हैं. जब बराबर के हाथ मिलाए जाते हैं और आप नॉचेस मिलाते हो. और दूसरा, हमेशा याद रखना, जब आपकी किसी के विषय में अच्छी भावना होगी तो आपके हाथ गर्म होंगे, ठंडे कभी नहीं होंगे. तो वो आपकी फीलिंग्स ट्रैवल करता है. जैसे मैंने आपको एक अभी चित्र दिखाया था, एक माँ ने एक बच्चे का हाथ पकड़ा हुआ था, एक नीचे हाथ था, एक ऊपर था, बातें कर रही थी.
जब आपसे कोई अपना बातें करता है और आपका हाथ पकड़ लेता है, डोंट यू गेट हिज फीलिंग्स और हर फीलिंग्स? उसका जो अफेक्शन है आपकी तरफ ट्रेवल कर रहा है कि नहीं चल रहा? ये ऑरा शब्द है। फिर मैं फिर ऑरा पे आ गया, तो ऑरा का मैं आपको एक उत्तर दे देता हूं। आप विवाहित हैं क्या रणवीर जी? जी जी। सच बताना, आज भी तुम्हें याद आता होगा जो माँ परौंठे बनाती है बहु पत्नी नहीं बना सकती, होता कि नहीं होता? बिल्कुल, खाने का जो स्वाद है आज भी नहीं मिलता। कारण, इसके पीछे एक ही कारण है, माँ जब भोजन बनाती है तो वो अपनी उंगलियों के द्वारा, जिसको हम औरा कहते हैं, हम ममता कहते हैं, वो उस भोजन में डालती है। वो इंग्रेडिएंट हमें औरों से नहीं मिल सकता, इसलिए वो टेस्ट फर्क होता है। तो दोस्तों के साथ निश्चिंत होके हाथ मिलाइएगा, लेकिन फर्म और दिस ऑनेस्ट मन से हाथ मिलाइएगा। सर, मैं पूरे टीम लीड के बिहाफ पर, हमारे पार्टिसिपेंट्स के बिहाफ पर आपको हार्दिक अभिनंदन करती हूँ, आपका हार्दिक धन्यवाद करती हूँ कि एक दो सेशन का जो आपने जर्नी हमें कम्युनिकेशन का सिखाया है, जिस जिस तरीके से आपने सिखाया है, वो वाकई काबिले तारीफ था। मैं कहूँगी तारीफ एक छोटा सा वर्ड है, बट हम सभी अब जैसे जैसे क्यूरोसिटी, उत्सुकता सबकी बढ़ती जा रही है कि आगे आने वाले सेशन में हमें क्या सीखने को मिलने वाला है, और आपने क्यूरोसिटी बढ़ा दी है रणवीर जी के दो क्वेश्चंस का आंसर ना करके। तो अब हम सबकी जिम्मेदारी बन गई है कि हमें नेक्स्ट 8th जो सेशन है, हम उसमें अच्छे से एक्टिवली पार्टिसिपेट करें और बने रहें। थैंक यू सो मच सर फॉर शेयरिंग योर इनवैल्यूएबल थॉट्स एंड इनसाइट ऑन द सेट थीम एंड मॉड्यूल सर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। For more updates, please subscribe to our official YouTube channel and follow us here.